बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के लेक्चर में हम बात करेंगे ग्रासलैंड एंड सवाना एनिमल्स के बारे में। तो सबसे पहले हम सवाना एनिमल्स और ग्रासलैंड इसका थोड़ा सा इंट्रोडक्शन ले लेते हैं। द नॉर्थ अमेरिकन प्रायरी बायोम इज़ वन ऑफ द वर्ल्ड मोस्ट एक्सटेंसिव ग्रासलैंड। ठीक है, अब प्रायरी बायोम हम कहते हैं कि जो मोस्ट एक्सटेंसिव ग्रासलैंड को कहा जाता है, and it extending from the Rocky Mountain edge on the west to eastern deciduous forest on the east and from northern Mexico in the south of the Canadian provinces of Alberta, सस्केचुवान एंड मैनिटोबा इन दी नॉर्थ। तो ये यहाँ पर जो है इन माउंटेन एजिस पे ये मोस्टली पाई जाती है, मौजूद है। इसको हम सवाना कहते हैं। बेसिकली पाई जाती तो नहीं है, लेकिन इन ये जो यहाँ के एरियाज़ हैं इनको हम कहते हैं कि ये सवाना ग्रासलैंड है। उसके अलावा जो इनकी जो नेटिव ग्रासेस थी उनको रिप्लेस कर लिया था एलियन स्पीशीज़। अब एलियन स्पीशीज़ हम किसको कहते हैं? एलियन स्पीशीज़ कहा जाता है कि जो वहाँ की नेटिव नहीं है, यानी कि जो पहले वहाँ पे नेटिव ग्रासेस थी वहाँ पे कोई और स्पीशीज़ जो है वो आ गई, उसको रिप्लेस कर लिया। बेसिकली सवाना जो है इसमें जो है ग्रासी एरियाज़ आते हैं, ग्रासलैंड्स आते हैं। उसके अलावा डोमिनेंट हर्बीवोर, फ्यू सर्वाइव जैक रैबिट्स, प्रेरी डॉग्स, ग्राउंड स्क्विरल्स एंड एंटीलोप रिमेन। अब इसमें जो है यहाँ पर क्योंकि मोस्टली हर्बीवोर्स मौजूद थे, जो हर्बीवोर्स हैं वो जो अब अभी तक सर्वाइव हैं उनमें जैक रैबिट्स आते हैं, प्रायरी डॉग्स हैं, ग्राउंड स्क्विरल्स और एंटीलोप वगैरह शामिल है। सवाना को ट्रॉपिकल ग्रासलैंड भी कहा जाता है। उसके अलावा सवाना का जो है टेम्परेचर वार्म होता है वार्म टेम्परेचर ईयर राउंड, ऑलमोस्ट वार्म होता है। उसके अलावा इसमें दो सीजन्स होते हैं, एक तो लॉन्ग ड्राई सीज़न होता है, दूसरा वेरी वेट सीज़न है। अब लॉन्ग ड्राई सीज़न में हम कहते हैं कि विंटर है और वेरी वेट सीज़न को हम समर बोल रहे हैं। अब ड्राई सीज़न में क्या होता है कि ड्राई सीज़न में तकरीबन जो रेनफॉल है वो 4 इंचज़ होती है, एवरेज ऑफ अबाउट 4 इंचज़ ऑफ रेनफॉल्स बिटवीन दिसंबर एंड फरवरी, और वो दिसंबर और फरवरी के दौरान जो है ये होता है। उसके अलावा जो इसका ड्राई सीज़न होता है वो लिटिल कूलर होता है और इट्स स्टिल अराउंड 70 फ़ारेनहाइट, ये इसका टेम्परेचर है। अफ्रीकन सवाना हैव लार्ज हर्ड्स ऑफ ग्रेजिंग एंड ब्रोजिंग हूफ्ड एनिमल्स। अब ये जो अफ्रीकन सवाना है ना, यहाँ पर लार्ज हर्ड्स है ऑफ ग्रेजिंग एंड ब्रोजिंग हूफ्ड एनिमल्स। यहाँ पे जो हूफ्ड एनिमल्स है, जैसे हूफ्ड एनिमल्स हम कहते हैं खुर, जिस तरह हॉर्सेस वगैरह होते हैं, घोड़े के पाँव जो होते हैं उनको हूफ्ड एनिमल्स कहा जाता है, उसको उर्दू में खुर बोलते हैं। तो यहाँ पर मोस्टली वो पाए जाते हैं। उसके अलावा जो हर एनिमल है वो उसकी अलग से ईटिंग हैबिटेट है, स्पेशलाइज्ड ईटिंग हैबिटेट होती है। और अफ्रीकन सवाना कवर्ड विद एकेसिया ट्रीज, ये एक ट्री का नाम है। Serengeti plains of Tanzania are some of the most well-known here animals like zebras, elephants and giraffes and many types of ungulates graze and hunt. अब यहाँ पे जो तंजानिया वगैरह हैं यहाँ पे मोस्टली जो है ज़ेब्रास, एलिफेंट्स वगैरह पाए जाते हैं। उसके अलावा देर इज़ आल्सो सवाना इन नॉर्दर्न ऑस्ट्रेलिया, मैनी स्पीशीज़ ऑफ कैंगरूज आर हेयर। यहाँ पे कैंगरूज वगैरह भी जो हैं वो मोस्टली पाए जाते हैं। उसके अलावा जो नॉर्दर्न ऑस्ट्रेलिया है वहाँ पर भी सवाना है। प्लांट्स ऑफ सवाना आर हाईली स्पेशलाइज्ड थिक बार्क टू रेजिस्ट एनुअल फायर्स। अब यहाँ पर जो सवाना में प्लांट्स मौजूद होते हैं वो भी हाईली स्पेशलाइज्ड होते हैं, उनकी थिक बार्क होती है और उनमें एनुअल फायर्स भी हो सकती हैं, मतलब कि जैसे जंगलात में अक्सर आग लग जाती है, और जब वो आग लग जाती है तो उससे क्या होता है कि जो वहाँ पे जो प्लांट्स हैं उनमें क्या होता है कि वो जब आग लगने की वजह से दोबारा से वो रीग्रो हो सकते हैं। ठीक है, ये नहीं कि वो बिल्कुल ख़त्म हो जाते हैं, ज़मीन में जो उसकी कोई बीज वगैरह है तो वो दोबारा से ग्रो कर सकता है। और फिर जो पुराने होते हैं वो तो जल जाते हैं, फिर वो न्यू प्लांट मिलता है। मैनी प्लांट्स ऑफ दिस सवाना हैव आल्सो स्टोरेज ऑर्गन्स। अब यहाँ पे कुछ स्टोरेज ऑर्गन्स भी होते हैं जैसे कि बल्ब, कॉम्स वगैरह, और ये ड्राई सीजन में होते हैं। मोस्ट एनिमल्स एट द सवाना हैव लॉन्ग लेग्स। मोस्ट एनिमल्स ऑफ द सवाना, ये ऑफ द सवाना है। कुछ एनिमल्स जो हैं जो यहाँ पर सवाना में हैं उनकी लेग्स लॉन्ग होती हैं। उसके अलावा विंग्स भी हो सकते हैं ताकि वो माइग्रेशन कर सके एक जगह से दूसरी जगह, उनकी मदद से जा सकें। 40 डिफरेंट स्पीशीज़ ऑफ हुफ्ड एनिमल्स डैट लिव ऑन सवानाज ऑफ अफ्रीका। उसके अलावा 40 डिफरेंट स्पीशीज़ हैं हुफ्ड एनिमल्स की जो कि अफ्रीका में हैं। उसके अलावा अप टू 16 स्पीशी ऑफ ब्राउजर्स आर आल्सो प्रेजेंट इन इट।
सवाना टर्न्स इनटू डेजर्ट्स एवरी ईयर बिकॉज ऑफ ओवर ग्रेजिंग एंड फार्मिंग। उसके अलावा जो सवाना है, क्योंकि यहाँ पे जो है बहुत ज़्यादा ओवर ग्रेजिंग और हंटिंग की वजह से वो हर साल जो है वो हमें एक डेजर्ट में कन्वर्ट होती हुई नज़र आ रही है। तो ये बहुत ज़्यादा इसके लिए नुकसानदेह है, ख़तरनाक है, क्योंकि ओवर ग्रेजिंग आप बहुत ज़्यादा कर लेंगे और फार्मिंग की वजह से तो सवाना बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। तो इस तरह वहाँ की जो वहाँ के प्लांट्स और जो वहाँ के एनिमल्स हैं वो भी डिस्टर्ब होंगे। तो ये सारा इंट्रोडक्शन था, इसमें से मैंने आपको मेन पॉइंट्स जो हैं वो बता रहे हैं। उसके अलावा वो आपने जो नोट्स आपको दे दिए हैं, आपने वो सारे नोट्स करने हैं, ठीक है। ये नोट्स में से ही मैंने लिखे हैं पॉइंट्स। अब यहाँ पे कुछ जो एनिमल्स हैं जो सवाना ग्रासलैंड में मौजूद होते हैं, हम उनको देख लेते हैं। सबसे पहले हमारे पास अफ्रीकन एलिफेंट है। अफ्रीकन एलिफेंट में कॉमन नेम है, जीनस और स्पीशीज़ के बारे में बताया हुआ है। कॉमन नेम है सवाना एलिफेंट, जीनस इसकी लोक्सोडोंटा है, स्पीशीज़ इसकी अफ्रीकाना है। अब यहाँ पे इसके करेक्टर्स हम देख लेते हैं कि ये जो अफ्रीकन एलिफेंट्स हैं ये तकरीबन हम देखते हैं कि 70 ईयर्स तक ज़िंदा रह सकते हैं। उसके अलावा जो है दे आर यूजुअली 10 to 15 रिलेटेड एलिफेंट्स इन अ ग्रुप। तकरीबन अगर ग्रुप की बात करें तो उसमें 10 to 15 एलिमेंट्स होते हैं, और अगर इसके वेट की बात करें तो 10,000 पाउंड तक इसका वेट होता है। उसके अलावा जो है इनके ग्रुप्स होते हैं, जो ग्रुपिंग होती है उसमें जो लीडर होती है वो फ़ीमेल होती है। मोस्टली इनकी जो लीडर है ग्रुप की वो फ़ीमेल एलिफेंट होती है। उसके अलावा ये दूसरे के साथ कम्युनिकेट करते हैं साउंड्स के ज़रिए, ठीक है। वो जो साउंड्स होती हैं वो इतनी हमें तो नहीं क्लियरली पता चलती, वो इन्हीं को समझ आ रही होती है, तो उन साउंड्स के ज़रिए जो है ये कम्युनिकेट करते हैं, ठीक है। उसके अलावा जो है अफ्रीकन एलिफेंट्स आल्सो नोन एज दी सवाना एलिफेंट्स, अफ्रीकन एलिफेंट्स को सवाना एलिफेंट्स भी बोला जाता है। उसके अलावा जो है इनकी वेट की बात हमने कर ली कि इसका वेट 10,000 पाउंड्स तक होता है एंड ग्रो टू 12 फीट टॉल, ठीक है। इतने जो है ये हमें बड़े दिखाई देते हैं, 12 फीट टॉल। दे हैव अ लॉन्ग ट्रंक दैट इज़ वेरी फ्लेक्सिबल एंड हैज़ नोस्ट्रिल्स एट द एंड। अब इसकी जो ट्रंक है वो बहुत ज़्यादा लंबी होती है और इस पर नोस्ट्रिल्स भी मौजूद होती हैं उसकी एंड पर, जिससे कोई भी वो चीज़ ज़मीन से पकड़ सकते हैं, ठीक है। उसके अलावा ऑन द साइड्स ऑफ इट्स माउथ देयर आर 2 लॉन्ग टीथ दैट एक्सटेंड फ्रॉम इनसाइड इट्स माउथ, जिसको हम टस्क बोलते हैं। अब आपने देखा होगा कि इसकी जो हम कह रहे हैं ट्रंक है उसके साइड पे 2 वाइट कलर के हमें टस्क नज़र आ रहे होते हैं, टीथ जिसको हम कहते हैं। ये देखिए ये क्या है, ये इसके टस्क हैं, आर मेड ऑफ आइवरी। आइवरी क्या होता है कि एक वाइट सा मटीरियल होता है। दे हैव थिक ग्रे स्किन ऑन देयर बॉडीज, दे हैव थिक ग्रे स्किन ऑन देयर बॉडीज दैट प्रोटेक्ट देम फ्रॉम डेडली प्रीडेटर बाइट्स। अब क्या होता है कि इनकी जो बॉडी बहुत ज़्यादा थिक होती है, ग्रे स्किन होती है, जो कि प्रीडेटर से इसको बचाती है। दो स्पीशीज़ हैं अफ्रीका में, द सवाना एलिफेंट एंड द फॉरेस्ट एलिफेंट। द सवाना एलिफेंट हैबिटेट इज़ यूजुअली सवाना और ग्रासलैंड। तो दो तरह के एलिफेंट्स होते हैं अफ्रीका में। तो जो सवाना एलिफेंट है वो ज़्यादातर हम सवाना और ग्रासलैंड में कहते हैं पाए जाते हैं, जो कि हर्बीवोर होते हैं, फीड वगैरह करते हैं ग्रास को, फ्रूट को, ट्री को, लीव्स, बाग्स और श्रब्स को, वाइन्स को खाते हैं। उसके अलावा जो अफ्रीकन एलिफेंट होते हैं उसका जो साइज़ है, साइज़ मेक्स देम हार्ड फॉर प्रीडेटर टू ईट। उसका साइज़ ज़्यादा होता है और वो बहुत ज़्यादा मुश्किल होती है कि कोई भी उसको प्रीडेटर अगर है तो वो उसको आसानी से नहीं खा सकता। अब उसमें प्रीडेटर में जैसे लिपिड हो सकते हैं, ठीक है। उसके अलावा लाइन्स हो सकते हैं, जगुआर्स हो सकते हैं। एट नाइट द अडल्ट्स फॉर्म अ सर्कल अराउंड द काव्स आर प्रोटेक्ट देम फ्रॉम डेंजर। काव्स जो है वो काव की जमा है। इसमें क्या होता है कि वो काफ, CALF काफ, ठीक है। ये यहाँ पे जैसे ये अनलकी काफ माइट वॉन्डर अवे फ्रॉम द हर्ड एंड सम प्रीडेटर्स लंच। अब क्या होता है कि डे टाइम में समटाइम्स काफ जो बेबी एलिफेंट होता है उसको बोलते हैं काफ, तो वो समटाइम्स ऐसा होता है कि वहाँ से निकल जाता है और फिर वो कोई प्रीडेटर जो है उसको अपने लंच के तौर पे इस्तेमाल करता है, उसका लंच बन जाता है। लेकिन रात के टाइम जो अडल्ट होता है वो उस पूरे सर्कल का जो उसका काव्स हैं, जो जितने भी वो बेबी एलिफेंट्स हैं उनकी वो हिफाजत करता है, ठीक है। उसके अलावा जो है अडल्ट हैव थिक स्किन मेकिंग इट हार्ड टू बाइट। जो अडल्ट होते हैं ना उनकी स्किन बहुत ज़्यादा थिक होती है, जिसकी वजह से वो मुश्किल से खाए जाते हैं, इतनी ज़्यादा जल्दी वो नहीं प्रीडेटर उनका शिकार कर सकता। These animals have a special job in savannas. They keep the savanna clear by eating shrubs and trees which help the grass grow. They allow the many grazers on the savanna to survive. अब क्या होता है कि ये जो सवानास हैं ये क्या होता है कि क्लियर बाई ईटिंग श्रब्स एंड ट्रीज, ये श्रब्स और ट्रीज़ वगैरह को खा लेते हैं और फिर वो सवाना को दोबारा से वो जो
जैसे हम अगर प्लांट की बात करें, अगर ये ऊपर से उसको खा लेते हैं तो वो दोबारा से वो रीग्रो हो सकता है, और ओल्ड जो जैसे ओल्ड लीव्स उनको खा लेंगे तो दोबारा से उसकी जगह न्यू लीव्स आ जाएंगे। अब ये हमारे पास एलिफेंट है, ये नोस्ट्रिल है इसके ट्रंक के एंड पर, और यहाँ पे ये जो वाइट कलर के हैं ये इसके टस्क हैं, और इसकी स्किन देखें एक हमें ग्रेश सी नज़र आ रही है और ये बहुत ज़्यादा थिक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे अफ्रीकन वाइल्ड डॉग की। अफ्रीकन वाइल्ड डॉग में कॉमन नेम है अफ्रीकन हंटिंग डॉग, जीनस लैकॉन है, स्पीशीज़ इसकी पिक्टस है। उसके अलावा हम अफ्रीकन वाइल्ड डॉग की पिक्टोरियल व्यू है। एक सेकंड ज़रा अजान हो जाए। चलें। The African wild dog lives in the grassland, savanna and open woodlands of eastern and southern Africa। तो ये जो अफ्रीकन वाइल्ड डॉग हैं ये ग्रासलैंड, सवाना, ओपन वुडलैंड ऑफ ईस्टर्न एंड साउदर्न अफ्रीका जो है यहाँ पर ये ज़्यादा रहते हैं। उसके अलावा ये मोस्टली अफ्रीकन प्लेन्स जो हैं उन पे पाए जाते हैं, लेकिन ये दे डू नॉट लिव इन दी जंगल एरियाज़, ठीक है, ये प्लेन्स में पाए जाते हैं, जंगल एरियाज़ में नहीं होते। उसके अलावा ये जो है मोज़म्बिक, स्वाज़ीलैंड और उसके अलावा ट्रांसवाल ऑफ साउथ अफ्रीका वहाँ पर भी रहते हैं। द सवाना इज़ एन ओपन ग्रासलैंड डॉटेड विद ट्रीज। इन द सवाना देयर आर टू सीजन। अब सवाना में दो सीजन्स की बात करते हैं, ठीक है, सवाना में दो सीजन्स हैं। एक तो हम कह रहे हैं विंटर, विंटर इट इज़ वेरी ड्राई एंड इन द समर दे आर हैवी मूनसून रेन। विंटर जो है वो ड्राई होता है, लेकिन जो समर होती है उसमें बहुत ज़्यादा बारिशें होती हैं, मूनसून सीज़न होता है। मैनी एनिमल्स द अफ्रीकन वाइल्ड डॉग हंट्स माइग्रेट ड्यूरिंग द ड्राई सीजन, ठीक है, तो ये जब भी हंट करते हैं तो ये ड्राई सीजन में करते हैं। उसके अलावा ड्यूरिंग माइग्रेशन द वाइल्ड डॉग साइंटिफिक नेम लिटरली मीन्स पेंटेड वुल्फ। तो ये जो अफ्रीकन वाइल्ड डॉग है ना, ये साइंटिफिक नेम लिटरली मीन्स पेंटेड वुल्फ। इसका मतलब जो है ये एक साइंटिफिक नेम से निकला है और इसका मतलब होता है पेंटेड वुल्फ। द फर इज़ कलर्ड विद रेड, ब्राउन, ब्लैक, येलो एंड वाइट एरियाज। इसका जो फर है वो वाइट, येलो, ब्राउन, ब्लैक होता है। उसके अलावा इसमें डिफरेंट पैटर्न होते हैं, डिफरेंट कलर्स होते हैं। द अफ्रीकन वाइल्ड डॉग हैज़ शॉर्ट फर। इसमें क्या होता है कि इसके शॉर्ट फर होते हैं, ठीक है, इतने ज़्यादा नहीं होते, बड़े शॉर्ट फर होते हैं। और जो फर है ये क्या है कि इसकी जो मज़ल है वो ब्लैक होती है, एंड द एंड ऑफ देयर बुशी टेल्स आर वाइट एंड देयर ears are very large and rounded. Their muzzle is short and may have powerful jaws। इसकी जो मज़ल है वो शॉर्ट होती है, पावरफुल जाज हैं। ये देखिए अब इसकी मज़ल जो है हम कह रहे हैं ब्लैक है, और इसकी जो एंड पे हमने बात की इसकी टेल की वो वाइट है। उसके अलावा जो है इसके जाज यहाँ से ये देखें इसका एरिया जो है वो ब्लैक है। उसके बाद द अफ्रीकन वाइल्ड डॉग जो है ये इस परफेक्ट रेडली, ये क्या लिखा हुआ है, तो ये नोट्स जो है ना कुछ इस तरह के, इसलिए मैं यहाँ से पढ़ रही हूँ। अच्छा, परफेक्ट बिल्ड फॉर द चेज। तो ये जो अफ्रीकन वाइल्ड डॉग हैं ये हम कहते हैं कि ये चेज़ का भी काम करते हैं, चेजिंग करते हैं, अपने कोई भी प्रीडेटर वगैरह है उसको चेज़ करने का काम करते हैं, उसका पीछा करते हैं, ठीक है। तो इसके अलावा जैसे कि हम बात कर रहे हैं ग्रे हॉर्न्स की, लाइक ग्रे हॉर्न्स दे हैव अ लाइट बॉडी विद लॉन्ग लेग्स। इस जो ग्रे हॉर्न्स होते हैं ना उसकी लाइट बॉडी होती है और लॉन्ग लेग्स होती हैं। तो आई होप अब आपको ना ये इस नोट से ज़रा समझ भी आ जाएगी कि मैं कहाँ से क्या पढ़ा रही हूँ, क्योंकि थोड़ा सा ये ना रिमूव हुए हुए हैं, तो इस तरह ज़रा आप लोगों को थोड़ी समझ आ जाएगी।
देगी कि कौन सा वर्ड किस तरह लिखा हुआ है। अच्छा, bones of its lower front legs are fused together to keep them from twisting when it runs। अब क्या होता है कि जो इसकी फ्रंट लेग्स होती हैं, हम कहते हैं कि वो एक दूसरे के साथ फ्यूज़ हो जाती हैं जब भी वो भागता है, ट्विस्ट हो जाती हैं। इट हैज़ लार्ज ईयर्स विच हेल्प रेडिएट हीट अवे फ्रॉम इट्स बॉडी। और इसके जो एयर्स हैं वो लार्ज होते हैं, जो कि क्या करते हैं कि बॉडी से हीट को निकालते हैं। जैसे हमने लास्ट जो लेक्चर देखा था जिसमें हमने डेजर्ट के एनिमल के बारे में पढ़ा था, तो उसमें हमने ये वाली एक जो फीचर है हमने किसी और एनिमल में भी पढ़ा था। उसके अलावा इसकी शॉर्ट और ब्रॉड मसल होती है और पावरफुल मसल्स होते हैं जो कि क्या करते हैं, अलाउ इट टू ग्रैब एंड हैंग ऑन इट्स प्रे, अपने प्रे को पकड़ने का काम करते हैं। जो वाइल्ड डॉग होता है ये कार्निवोर होता है, और ये एंटीलोप, क्योंकि वाइल्ड डॉग है तो नाम से पता चल रहा है कि ये कार्निवोर है, और ये एंटीलोप, गज़ल और अदर ग्रेजिंग एनिमल्स को खुराक के तौर पर इस्तेमाल करता है। उसके अलावा ये लार्जर प्रे को भी किल करता है, लाइक वाइल्ड बीस्ट। वाइल्ड डॉग्स विल फॉलो अ हर्ड ऑफ एनिमल्स अंटिल वन ऑफ द एनिमल बिकम सेपरेटेड। ये तब तक उसको इसका पीछा करता रहता है, किसी भी एनिमल जो है वो अगर हर्ड है, उसका हर्ड हम कहते हैं कि बहुत सारे एनिमल्स का एक ग्रुप जो है उसको बोला जाता है। तो ये उसका तब तक पीछा करता रहता है जब तक उसमें से कोई एक जो एनिमल है वो निकल नहीं जाता, सेपरेट नहीं हो जाता। फिर जब वो सेपरेट हो जाता है तो उसको वो जो है खा लेता है। और ये ज़्यादातर फ्रेश जो जो मतलब फ्रेश किल करता है ना किसी भी एनिमल को, जो भी इसका शिकार होता है फ्रेश, उसको ये खाता है। ये कोई भी पहले से अगर कोई खुराक हुई हुई थी या कोई भी इसको कोई एनिमल मरा हुआ मिल जाता है तो ये उसको नहीं प्रेफर करता है, ये फ्रेश जो होती है मीट उसको प्रेफर करता है। लाइक डोमेस्टिक डॉग्स दे डू नॉट ईट प्लांट्स और इंसेक्ट्स एक्सेप्ट अ लिटिल ग्रास। तो ये जो है ज़्यादातर जिस हम जैसे डोमेस्टिक डॉग्स की बात करते हैं तो वो प्लांट्स और इंसेक्ट्स को प्रेफर करते हैं, तो ऐसा नहीं है। ये जो है लिटिल ग्रास जो है उसको मोस्टली जो है हम कहते हैं ना कि जो आम घरों में रहते हैं डॉग्स, ये प्लांट्स इंसेक्ट्स वगैरह को खा लेते हैं एक्सेप्ट लिटिल ग्रास, लेकिन ये ऐसा बिल्कुल नहीं है, ये क्योंकि कार्निवोर है। द अफ्रीकन वाइल्ड डॉग इज इन द IUCN इंडेंजर्ड स्पीशी लिस्ट। इंडेंजर्ड स्पीशी लिस्ट जब हम वाइल्ड लाइफ पढ़ेंगे तब हम पढ़ेंगे, ठीक है, कि कौन सी इंडेंजर्ड स्पीशीज़ हैं। तो ये इंडेंजर्ड स्पीशीज़ लिस्ट में आता है। उसके अलावा जो है projects to introduce them into areas of Tanzania and Arusha National Park in Namibia have been started. The main reason for the decline is that the species hunted by man। ठीक है, इसकी मेन रीज़न ये है कि ये क्यों ख़त्म होता जा रहा है, क्योंकि ह्यूमन बींग्स ने इसका जो है शिकार करना शुरू कर दिया, इसको ख़त्म करना शुरू कर दिया, इसलिए जो है ये ख़त्म होता जा रहा है। उसके अलावा जो है इसके लिए अफ्रीकन वाइल्ड डॉग के लिए ह्यूमंस जो हैं उनके दिल में कोई सिंपथी नहीं है, इसलिए वो इसका शिकार कर लेते हैं। उसके अलावा इसको गेम और लाइव स्टॉक के तौर पर भी हम कहते हैं कि ये यूज़ होता है। उसके अलावा अफ्रीकन वाइल्ड डॉग इज़ वल्नरेबल टू डोमेस्टिक डॉग डिजीज़ लाइक कैनन डिस्टेंबर, रेबीज़ एंड एंथ्रैक्स। तो ये इस तरह की ये डिजीज़ के नाम है, एंथ्रैक्स, रेबीज़ और कैनन डिस्टेंबर, ठीक है। तो इनकी वजह से जो है ये डिजीज़ हो सकती हैं। Next is the black mamba, and black mamba its species is polylepis। उसके अलावा जो है जीनस डेंड्रोस्पिस, ठीक है। ब्लैक मम्बा इज़ मोस्ट डेडली स्नेक इन द वर्ल्ड। ये बहुत ज़्यादा डेडली स्नेक है, बहुत ख़तरनाक स्नेक होता है। उसकी जो अगर लेंथ की बात करें 14 लेंथ होती है। उसके अलावा अगर ये ट्रैवल इसकी स्पीड की बात करते हैं तो 12 mph है, 1 मील पर आवर, ठीक है। दे हैव अ हेड शेप्ड लाइक कॉफिन, ये COFFIN कॉफिन के स्पेलिंग है। और ये क्या होता है कि इसका जो हेड है, कॉफिन एक बॉक्स की शेप होती है, उस तरह का इसका हेड जो है वो नज़र आता है। ब्लैक मम्बा को नाम ब्लैक मम्बा इसलिए दिया गया है क्योंकि इसकी जो बॉडी है वो ब्राउनिश ग्रे बॉडी होती है, ब्लैकिश होती है। उसके अलावा इसकी बेली लाइट बेली होती है, ब्राउनिश स्केल होते हैं, ब्लैक कलर भी इसके अंदर होता है। उसके अलावा इन सब लाइनिंग की वजह से, क्योंकि इसके माउथ के पास भी लाइनिंग होती है, इन सब लाइनिंग की वजह से इसको ये नेम दिया गया है। इसके माउथ के पास हम कहते हैं पर्पल ब्लैक लाइनिंग होती है। और ये कब होती है, कब नज़र आ रही होती है ये जो पर्पल ब्लैक लाइनिंग है इसके माउथ के पास, ये जब ये इसको शिकार करता है ना, ये थ्रेटेंड होता है, उस टाइम हमें ये नज़र आती है। अब ये जो है ये ब्लैक मम्बा है। नेक्स्ट हमारे पास है कैराकाल। कैराकाल जो है ये कॉमन नेम कैराकाल डेजर्ट लिंक्स। उसके अलावा जो है स्पीशीज़ जो है कैराकाल है। उसके अलावा जीनस फेलिक्स फेलिस
ये है FELIS, FE इसकी जीनस की स्पेलिंग है FELIS, फेलिस। फेलिस कैराकल कैन बी फाउंड इन दी वर्ल्ड ग्रासलैंड इन दी साउथ अफ्रीका। तो फेलिस कैराकल जो है ये ग्रासलैंड साउथ अफ्रीका में है। उसके अलावा जो है ये सेंट्रल अफ्रीका और इंडिया में भी मौजूद है। कहाँ पर, फ्रॉम 30 नॉट टू 35 डिग्री, ठीक है। इसके अलावा साउथ लैटीट्यूड एंड फ्रॉम 20 ईस्ट टू 25 यहाँ पर ये पाया जाता है। इसके अलावा ये इन्वायरमेंट जो है जनरली ड्राई और हॉट होता है। द कैट हैबिटेट कैन आल्सो भी सवाना, जो कैट है उसकी हैबिटेट भी सवाना ही होती है। उसके अलावा जो है सवाना, स्क्रब एंड कैसिया वुडलैंड्स और माउंटेन्स एंड हिली एरियाज, ये सब इसकी हैबिटेट हैं कैट की। वुडलैंड, कैसिया, माउंटेन्स, हिली एरिया, सवाना, ये सब कैट की हैबिटेट है। और ये इस तरह का हमें दिखाई देता है। बिल्कुल ये भी ये बिल्कुल इसकी शक्ल जो है वो ऐसा लग रहा है जैसे कोई टाइगर और लाइन का मिक्स जो होती है उस तरह का कैराकल नज़र आता है। और कैट की तरह का भी हमें नज़र आ रहा है। तो ये मिक्स एक है कि इन सब का एक मिक्सचर जिसको आप कह लें है, ये कैट की ही एक स्पीशी है, ठीक है, स्पीशी ऑफ कैट। उसके बाद हमारे पास है चाकमा बबून। इट्स कॉमन नेम इज़ डॉग फेस्ड मंकी सवाना बबून एंड जीनस इज पपियो। स्पीशीज इज यूरसिनस, URSINUS। Baboons live mostly in the African woodland savanna एंड हाईलैंड ग्रासलैंड। ये सारी ना हर एक में डिफरेंट हैं कि कौन सी अफ्रीका में पाई जाती है, कौन सी कहीं और है, ऑस्ट्रेलिया में है। तो ये सारी आपको याद रखनी पड़ेंगी हर एनिमल की। दे नेवर वांडर फॉर फ्रॉम ट्रीज और सोर्सेज ऑफ वाटर। द चकमा बबून इज़ फाउंड इन द कंट्रीज ऑफ अंगुला, ठीक है। उसके अलावा जो है ये है मोज़म्बिक, MOZAMBIQUE। इसके अलावा ये बॉट्सवील और नमीबा, साउथ अफ्रीका, जम्बिया एंड जिम्बाब्वे। इसमें आप लोग चलें एक दो नाम मिक्स भी हो जाता है, जो आपको नहीं समझ आ रही तो इट्स ऑल राइट। अदरवाइज़ आप इसको नेट पे चेक कर सकते हैं। अगर थोड़ा सा इस तरह आप ये अगर कोई आपको नहीं समझ आ रही, हार्वर्ड भी लिखेंगे तो जो है गूगल पे जब आप सर्च करेंगे तो आपको समझ आ जाएगी कि इसका फुल वर्ड ये वाला है। तो ये इस तरह का नज़र आता है। नेक्स्ट हमारे पास इजिप्शियन मैंगूज़। इजिप्शियन मैंगूज़ की जो जीनस है वो हर्पेस्टिस है। उसके अलावा इसकी स्पीशीज़ जो है इक्निमोन। द इजिप्शियन मैंगूज़ इज़ द लार्जेस्ट ऑफ ऑल मैंगूज़ इन अफ्रीका। तो ये लार्जेस्ट मैंगूज़ है अफ्रीका में। मोस्टली जो है वो अफ्रीकन के बारे में ही हम पढ़ रहे हैं। द इजिप्शियन मैंगूज़ लिव इन अफ्रीका ऑन द सवाना। द सवाना इज़ अ मैसिव ग्रासलैंड विद स्कैटर्ड ट्री सच एज थॉर्न ट्रीज एंड श्रब्स। अब जो सवाना है ग्रासलैंड, वहाँ पर जो है ट्रीज़ हैं, श्रब्स वगैरह हैं। और इसमें दो सीज़न होते हैं, एक हम कह रहे हैं विच इज़ वेरी ड्राई एंड द समर इज़ वेट एंड वार्म। तो यहाँ पे दो सीज़न है, विंटर तो ड्राई है लेकिन समर जो है वो वेट है, वार्म है। दे हैव आल्सो बीन सीन इन साउदर्न स्पेन। इजिप्शियन मैंगोज लिव इन श्रब थिकेस्ट रॉकी एरियाज एंड स्मॉल वुडलैंड्स एंड फॉरेस्टेड एरियाज विद इन दिस सवाना। इन एरियाज़ में ये पाया जाता है। उसके अलावा ये फॉरेस्टेड एरियाज़ जो पानी के पास होते हैं वहाँ पर रहना ये पसंद करता है। उसके अलावा जो है इसको टैलेंटेड स्नेक किलर भी कहा जाता है। और टैलेंटेड स्नेक किलर के बारे में कब पता चला, तो ये एक फेमस नावल था जिसको लिखा था रुडयार्ड किपलिंग ने, जिसका नाम था रिकी, ठीक है, रिकी टिकी टाई, ठीक है, ये इस नावल का नाम था। और उस नावल को पढ़ने के बाद पता चला कि ये जो है इजिप्शियन मैंगूज़ ये एक स्नेक किलिंग टैलेंट रखता है। उसके बाद जो है हम लोग देख लेते हैं, ये इस तरह का हमें दिखाई देता है, ठीक है। ये जो पिक्चर है ये आप लोग देख लें, ठीक है, इजिप्शियन मैंगोज़ की। उसके बाद ज़ेब्रा के बारे में पढ़ते हैं। ज़ेब्रा जो है वो मोस्टली सबने देखा ही होगा। तो ज़ेब्रा जो है ये प्लेन ज़ेब्रा, इसका कॉमन नेम है, जीनस एक्वस से बिलोंग करता है, स्पीशीज़ बर्कीली भूमि। तो अब हम इसके करेक्टरिस्टिक्स पढ़ लेते हैं। ये इस तरह का ज़ेब्रा जो है वाइट और ब्लैक्स में लाइंस होती हैं। The zebra is the house of the savanna. Grand zebra is the most abundance of the species of zebra. The zebra looks like a horse only smaller. तो ये हमें बिल्कुल हॉर्स की तरह के नज़र आता है. It does not sound like a horse and barks instead of knees. अब ये बिल्कुल जिस तरह हॉर्स जो है वो आवाज़ निकालता है, बिल्कुल ये वैसे आवाज़ नहीं निकालता, ठीक है, ये थोड़ी डिफरेंट होती है। और इसकी हाइट की अगर बात करें तो वो 50 इंच है, फ्रॉम 15 फ्रॉम शोल्डर टू हूफ। तो इसकी हाइट जो है वो 15 इंच है इसके शोल्डर से उसके हूफ तक, दैट इज़ हूफ, ये इसके हूफ है, ठीक है। एंड वेज इट्स 500 to 600 पाउंड इसका वे है, वेट जो है। उसके अलावा जो है इसकी शॉर्ट लेग्स हैं और इसका हेड जो है वो लार्ज होता है। द ज़ेब्रा हैज़ ब्लैक एंड वाइट स्ट्रिप्स
वाइट और ब्लैक स्ट्रिप्स होती हैं। उसके अलावा इसकी नोज़ जो है वो ब्लैक होती है एंड ब्लैक हूव्स, इसके जो हूव्स हैं वो भी ब्लैक होते हैं। और ये शॉर्ट इरेक्ट मेन, अब मेन हम किसको कहते हैं, MENE मेन। मेन कहा जाता है कि ये जो ज़ेब्रा की नेक पे बाल होते हैं ना, स्ट्रेट बाल होते हैं इसकी नेक पे, उसको हम मेन कहते हैं। द स्ट्रिप्स ऑन इट्स साइड्स आर वर्टिकल बट बेंड टू बिकम हॉरिजॉन्टल इट्स रम्प। और रम्प इसकी जो हाइंड पोर्शन होता है उसको रम्प कहा जाता है। ये वाला पोर्शन मैं इसको मेंशन करके आपको दिखा देती हूँ। अच्छा, अब ये जो इसका एरिया है ना, ये वाला यहाँ पर हम कह रहे हैं हम, ये इसका सॉरी रम्प है। और यहाँ पर ये जो ये इसकी नेक पे ये जो बाल है ना, ये क्या है, ये मेन है इसकी। उसके अलावा जो है एवरी ज़ेब्रा स्ट्रिप पैटर्न इज़ डिफरेंट। हर ज़ेब्रे का जो स्ट्रिप पैटर्न है ना, जो इसकी लाइंस है वो डिफरेंट होती हैं। नेक्स्ट हमारे पास है नील क्रोकोडाइल। ठीक है, नील क्रोकोडाइल, दरिया नील। कॉमन नेम कीनिया क्रोकोडाइल, मदागास्कार क्रोकोडाइल, जीनस क्रोकोडाइल, स्पीशीज़ जो है नीलोटिकस। द नील क्रोकोडाइल कैन ग्रो टू बी 5 मीटर्स लॉन्ग। तो इसकी अगर नील क्रोकोडाइल की बात करें तो ये तकरीबन 5 मीटर्स लॉन्ग होता है। उसके अलावा इसमें लॉन्ग स्नाउट्स होती है, जो इसकी आगे मुंह जो होता है बिल्कुल लॉन्ग स्नाउट होती है इसकी। ठीक है, और ये फिशेस और टर्टल्स को खाता है। उसके अलावा दे आर डार्क ओलिव इन कलर एंड यंग वंस हैव बैंड्स अराउंड देयर बॉडी। जो अभी यंग वंस होते हैं, अडल्ट नहीं होती, इसकी बॉडी पे बैंड्स होते हैं और जो इनका कलर डार्क ओलिव कलर होता है। उसके अलावा जो है दे आर द मोस्ट इंटेलिजेंट रेप्टाइल ऑन दी अर्थ। ये बहुत इंटेलिजेंट रेप्टाइल होता है। जो नील क्रोकोडाइल लिव इन द फ्रेश वाटर स्वैम्प्स, रिवर्स, लेक्स में पाया जाता है, वाटरी प्लेसेस पे ये पाया जाता है। उसके अलावा दे डिग डेंस टू हाइड इन फ्रॉम वेदर और डेंजर। डेंस हम कहते हैं कि ये खुद को छुपाते हैं। ठीक है, द डिग डेंस टू हाइड इन फ्रॉम द वेदर और डेंजर। ये कोई वेदर, कोई तूफान जैसे आ सकता है, कोई डेंजर हो, तो ये खुद को जो है दे डिग डेंस टू द हाइड इन फ्रॉम हॉट वेदर। ठीक है, तो ये खुद को छुपा लेते हैं। दे आर ओनली फाउंड इन अफ्रीका एंड मदागास्कार, ये यहाँ पर पाए जाते हैं। द क्रोकोडाइल्स ईट almost anything in the water such as fish, turtles or birds। ये लाइन जो है ये मैं दोबारा से पढ़ देती हूँ ताकि आपको समझ आ जाए कि ये क्या लिखा हुआ है। द क्रोकोडाइल्स आर ऑलमोस्ट एनीथिंग इन दी वाटर सच एज फिश, टर्टल्स और बर्ड्स। तो ये जितने भी पानी में टर्टल्स फिशेज होती हैं उनको अपनी खुराक के तौर पर इस्तेमाल करता है। द इवन ईट बफलोज, एंटीलॉप, बिग कैट्स एंड समटाइम्स प्यूपल व्हेन गिव द चांस। जब इनको चांस मिलता है तो ये बफलोज जो है उसको भी खाते हैं, एंटीलॉप जो है उसको भी, बिग कैट्स जो उनको भी अपनी खुराक के तौर पर इस्तेमाल करता है। जो नील क्रोकोडाइल्स है वो स्नीकी है और अपनी खुराक आसानी से ढूंढ लेता है। when they sneak up to drinking animals only their eyes and nose show। और जब ये मोस्टली हम अक्सर पानी में देखें ना तो सिर्फ हमें इसकी नोज़ जो है वही नज़र आ रही होती है, या बस सिर्फ इसकी आंखें नज़र आ रही होती हैं। जो एनिमल है ना, जब कोई एनिमल पानी पी रहा होता है तो उसको भी सिर्फ इसकी आइज़ और इसकी नोज़ दिखाई दे रही होती है, बाकी सारा ये जो है पानी में छुपा हुआ होता है। द रेस्ट ऑफ देयर बॉडी इज़ हिडन अंडर वाटर। देर आर आल्सो कैमोफ्लेज इन द वाटर सो दे आर ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल टू सी। मोस्टली ये बिल्कुल पानी के अंदर छुपा हुआ होता है तो हमें नहीं पता चलता कि ये जो है कैमोफ्लेज का मतलब है कि बिल्कुल उसके साथ मैच हुआ होता है पानी के साथ, तो हमें बहुत इम्पॉसिबल होता है कि हम इसको देख सकें। इस तरह का ये दिखाई देता है। जब ये पानी में जाएगा तो बिल्कुल उसकी तरह के हमें नज़र आएगा। और ये इसकी स्नाउट है, ये क्या है, ये इसकी स्नाउट है, लॉन्ग स्नाउट। द नील क्रोकोडाइल इज़ नॉट इंडेंजर्ड। ठीक है, ये इंडेंजर्ड नहीं है। इंडेंजर्ड के बारे में भी जो है पढ़ेंगे वाइल्ड लाइफ में। इंडेंजर्ड कहते हैं जो ऑलमोस्ट ख़त्म होने के करीब होती है, कम स्पीशीज़ रह गई हो, उसको कहा जाता है। दे आर ऑलमोस्ट इनविंसिबल एंड आर नॉट प्रे टू एनी अदर एनिमल एक्सेप्ट ह्यूमंस। उसके अलावा ये किसी और एनिमल को नहीं प्रे करता एक्सेप्ट ह्यूमंस के अलावा। तो ये ह्यूमंस के लिए बहुत डेंजरस है कि ह्यूमंस को खाएगा। ठीक है, ह्यूमंस को भी अपनी खुराक के तौर पर इस्तेमाल करता है। द अफ्रीकन एलिफेंट हैज़ फिजिकल अडेप्टेशन। अब यहाँ पर हमने एनिमल्स के बारे में पढ़ लिया। अब यहाँ पर ये कुछ अडेप्टेशंस हैं इन एनिमल्स की जो आप कह लें एक समरी है जो दी गई है। द अफ्रीकन एलिफेंट हैज़ फिजिकल अडेप्टेशन ऑफ टस्क एंड अ लॉन्ग ट्रंक टू ड्रिंक एडिकेट वाटर एंड गैदर फूड ड्यूरिंग टाइम्स ऑफ स्वेयर ड्रॉट। तो ये जो अफ्रीकन एलिफेंट है इसमें टस्क की फिजिकल अडेप्टेशन और लॉन्ग ट्रंक के बारे में बताया हुआ है कि वाटर जो होता है उसको ये इकट्ठा कर लेते हैं। उसके अलावा फूड जो है उसको इकट्ठा करते हैं जब कोई ड्रॉट का सीज़न हो या कोई को खुराक ना मिल रही हो तो उस टाइम ये उससे काम चला लें। उसके अलावा इम्प्रूव्ड आई साइट, लॉन्ग लेग्स और स्टेमिना जो है अफ्रीकन वाइल्ड डॉग का, वो इसको अपने प्रे से दूर रखता है। मतलब कि जो इसका
जिसने इसका शिकार करना होता है ये उससे जो है उसको बचा के रखता है. The baboon, inks and mongoose have similar physical adaptations of sharp teeth, long claws and a body strength as protection in the open environment of the savanna. तो baboon और mongoose जो है इनमें काफ़ी physical adaptation similar है, जबकि behavioral adaptation such as animal migration during the contrasting season, grazing to feed on the abundant grasses that grow, camouflage as protection in open areas and being nocturnal to avoid predator are common in the savanna state. इसके अलावा ये सारी बिहेवियरल अडेप्टೇಷನ್ಸ್ है कि हर एनिमल में डिफरेंट उसकी बिहेवियर अडेप्टೇಷನ್ होती है, हर सीज़न में वो डिफरेंट तरीके से बिहेव करता है, ठीक है. उसकी फीडिंग जो है अडेप्टೇಷನ್ है वो डिफरेंट होती है और फिर इस तरह वो खुद को प्रीडेटर से अवॉइड रख सकता है. एग्जांपल्स ऑफ behavioral adaptation include the cheetah's coat to blend with surrounding and the zebra style of running zigzag. अगर एग्जांपल की बात करें बिहेवियर अडेप्टೇಷನ್ में कि वो किस तरह बिहेवियर शो करते हैं, जैसे ज़ेब्रा उसके जो रनिंग स्टाइल है वो थोड़ा डिफरेंट होता है, जिगजैग स्टाइल फ्रॉम साइड टू साइड होता है, चीता का और स्टाइल होता है. तो ये इंक्रीज द डिफ़िकल्टी ऑफ कैप्चर बाय प्रीडेटर. इन सारी इनके बिहेवियर की वजह से तो प्रीडेटर जो होता है ना वो इनको मुश्किल से पकड़ सकता है. Savanna mammals tend to reproduce during the hospitable wet season when food is plentiful. अब क्या होता है कि जो सवाना मैमल्स होते हैं ना वो रिप्रोडक्शन का काम करते हैं किस सीज़न में, वेट सीज़न में, जब खुराक बहुत ज़्यादा प्लेंटीफुल होती है, बहुत ज़्यादा होती है, अफोर्डेबल होती है. उसके अलावा इफ द रेन्स डू नॉट अराइव ऑन टाइम इट इज़ नॉट अनकॉमन फॉर एंटीलोप काल्स टू डाई. उसके अलावा जब बारिश नहीं आती टाइम पर, बहुत ज़्यादा जो एंटीलॉप होते हैं वो डाई भी हो जाते हैं. उसके अलावा जो रेनी सीज़न है वो क्या करता है, ये प्रोवाइड करता है फूड बहुत ज़्यादा बर्ड्स के लिए, इंसेक्ट के लिए, लार्ज स्मॉल मैमल्स के लिए. बट रिमेनिंग ड्राई सीजन ब्रिंग्स विद द कंपटीशन फॉर सर्वाइवल. तो जो रेनी सीज़न है वो फूड प्रोवाइड करेगा, जो ड्राई सीज़न है वो कंपटीशन करेगा फॉर सर्वाइवल, कि वो ड्राई सीज़न मुश्किल है इनके लिए. वाटर जो है वो बहुत ज़्यादा कम हो जाता है ड्राई सीज़न में. Many birds and large animals migrate to find water. जो बर्ड्स और लार्ज एनिमल्स हैं वो पानी की तलाश में इधर उधर फिरते हैं. समटाइम्स जो है मूव फ्यू माइल्स, बहुत कम इनको फासला तय करना पड़ता है, लेकिन सम टाइम बहुत दूर तक इनको जाना पड़ता है, अपने करीबी एरियाज़ में जाना पड़ता है पानी के लिए. जिराफ इज़ एन एग्जाम्पल ऑफ एनिमल हु ड्रिंक्स वाटर व्हेन इज़ अवेलेबल बट हु इज़ कैपेबल ऑफ सर्वाइविंग फॉर वीक्स इफ़ नो वाटर इज़ अवेलेबल. तो जिराफ की अगर एग्जाम्पल की बात करें, अगर तो पानी अवेलेबल है तो वो पी लेता है, नहीं अवेलेबल तो ये बहुत अरसे तक ज़िंदा रह सकता है, बहुत दिनों तक ज़िंदा रह सकता है. बिकॉज ड्रिंकिंग मॉर्निंग ड्यू एंड ड्रिविंग वाटर फ्रॉम देयर फूड, क्योंकि वो जो शबनम के कतरे होते हैं उसको ये इस्तेमाल कर लेता है, या फिर जो फूड होती है उससे पानी ये हासिल कर लेता है. तो उसके अलावा बिकॉज ऑफ द जिराफ्स नेक इट इज़ कैपेबल ऑफ रीचिंग लीव्स दैट आर टू हाई फॉर अदर मैमल्स एंड इट इज़ आल्सो एबल टू सी एनी पोटेंशियल प्रेडेटर फ्रॉम अ डिस्टेंस. तो जिराफ की नेक बहुत ज़्यादा लंबी होती है, उसकी वजह से जो बाकी मैमल्स हैं ऊंचे पत्ते जो होते हैं वहाँ तक नहीं पहुँच सकते, तो वहाँ तक जो ज़राफ़ा है वो पहुँच जाता है. इस तरह उसे खुराक मिल जाती है आसानी से और ये दूर से ही अपने प्रीडेटर को देख लेता है. द अफ्रीकन हेजहॉग है, ये है हेजहॉग, कैन मैनिपुलेट इट्स बैकबोन इन ऑर्डर टू कर्ल अप इनटू अ बॉल व्हेन फेस्ड विद प्रीडेटर सो दैट ओनली इट्स स्पाइनी आर्मर इज एक्सपोज्ड. अब हेजहॉग और जो स्पाइनी आर्मर है ना, ये क्या करते हैं, जब भी इनका कोई प्रेडेटर आता है तो ये खुद को ना कर्ल कर लेते हैं, एक बॉल की शक्ल इख्तियार कर लेते हैं. द एनिमल हैज़ क्यूट ऑडिटरी एंड ऑल्फैक्टरी सेंसेस. तो एनिमल में क्यूट ऑडिटरी और ऑल्फैक्टरी सेंसेस होती हैं जो हेयरिंग और स्मेलिंग सेंसेस हैं. एलिफेंट जो है वो ट्रंक का इस्तेमाल करता है टू पुल ऑफ टेंडर लीव्स अबव देयर हेड्स एंड मूव देम टू देयर माउथ टू च्यू. तो एलिफेंट जो है वो पत्ते वगैरह जो भी इसने इस्तेमाल करते अपनी ट्रंक से लेता है और उसके बाद जो है अपने माउथ में ले जाता है और उनको चबा लेता है. ठीक है, तो ये सारी जो है ये आपने एनिमल अडेप्टेशंस भी देख ली हैं. उसके अलावा हमने सवाना ग्रासलैंड के बारे में भी पढ़ लिया और उसमें जो भी एनिमल्स आते हैं वो भी हमने देख लिए हैं. तो ये लॉन्ग क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आई होप अब आपको इसकी समझ आ गई होगी.